दोस्तों गैस कटिंग सेट में जो FBA यूज होता है, फ्लैश बैक अरेस्टर, अगर उस पे से स्टिकर हटा दिया जाए और उस पे कोई राइटिंग मार्क ना हो तो आप कैसे आइडेंटिफाई करेंगे कि कौन सा LPG का है और कौन सा ऑक्सीजन का है। तो उसकी पहचान काफ़ी सिंपल है। जो आपका LPG का फ्लैश बैक अरेस्टर होता है उसके ऊपर देखेंगे तो छोटे से उसके बोल्टिंग के ऊपर 3 कट लगा रहता है, तीनों कोर के ऊपर कट लगा रहता है। तो जिस भी FBA के ऊपर कट लगा हो वह होता है LPG का, और जिसके ऊपर कट नहीं लगा रहता है वह होता है ऑक्सीजन का। तो इस प्रकार से आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं LPG और ऑक्सीजन का फ्लैश बैक अरेस्टर।